हम बनाएंगे। बहुत से बंदों को नहीं पता होता, पहले यहाँ पे वो लगाना है, पेस्ट लगाना है, उसके बाद थोड़ा सा ये दबा लें ताकि ये उठे ना। फिर ये हॉट गन है, हॉट गन को गर्म करके, ये हमारे टेक्नीशियन हैं उस्ताद, और ये देखिए जैक कितनी आराम से निकल गया। फिर ये बंद कर दें। और क्या, अब बिना एडिट करे डालेंगे भाई। उसके बाद देखो आपको जैक ढूंढना है। जैक ही नहीं